हेलो एवरीवन हेक्टर हमिंगबर्ड इज चैप्टर फाइव ऑफ क्लास थर्ड समथिंग बिग वॉज हैपनिंग इन द फॉरेस्ट जंगल में कुछ बहुत बड़ा हो रहा था हेक्टर हमिंगबर्ड कुड फील द बस जो हेक्टर हमिंगबर्ड है उसको महसूस हो रहा था ये सब कुछ हमिंगबर्ड सबसे छोटी चिड़िया होती है ही फ्लिटेड ओवर टू वेयर ओलिवर वाज स्लीपिंग ऑन अ ब्रांच और वो वहां तक उड़कर गया जिस डाली पर ओलिवर सो रहा था हु इज वेकिंग मी अप आस्क ओलिवर आउल ग्रम्पली मुझे कौन उठा रहा है ओलिवर ने बोला समथिंग हैपनिंग आई कैन फील इट सेड हेक्टर हेक्टर बोलता है कुछ हो रहा है मैं इसको महसूस कर पा रहा हूँ यस यस एंड यू नीड मी टू टेल यू वट इज वट इट इज ग्राउल्ड ओलिवर हाँ हाँ और तुम मुझसे पूछना चाहते हो कि क्या हो रहा है ओलिवर बोला His huge eyes wide. और उसकी बड़ी, बड़ी खुल गईड नो दिंग जो वो ओलिवर था वो सबसे सबसे समझदार उल्लू था जंगल का पूरे फॉरेस्ट में सबसे समझदार आउल था वो और ओलिवर हेक्टर uh, को लगता था कि ओलिवर कुछ ना कुछ तो उसको बता ही देगा इट्स सिंपल योन ओलिवर ओलिवर ने उबासी लेते हुए कहा ये बहुत साधारण है द किंग इज कमिंग आउट इन टू द फॉरेस्ट फॉर अ पिकनिक राजा जंगल में पिकनिक के लिए आ रहा है नाउ बज ऑफ एंड लेट मी स्लीप अब तुम यहाँ से उड़ो और मेरे को सोने दो ही क्लोज हिज बिग ब्राउन आईज उसने अपनी बड़ी ब्राउन आंखें बंद कर ली द किंग हेक्टर है किंग राजा ने कभी राजा को नहीं देखा एंड दे हर्ड दउंड ऑफ वॉइस उसने अपनी पूरी बाकी की सुबह फूलों का रस चूसने में लगाई और फिर उसने कुछ आवाज सुनाई दी ही फ्लट थ्रू द ट्रीज एंटिल ही केम एक्रोच द पिकनिक वो वो पेड़ों में इधर उधर झाँकता रहा तब तक उसको वो पिकनिक दिखाई नहीं दी वो देर वॉज द किंग एंड द क्वीन एंड इवन द लिटिल प्रिंसेस ओ यहाँ पे तो राजा भी है रानी भी है, और यहाँ तक कि उनकी छोटी सी राजकुमारी भी है हेक्टर वॉज फ्रॉम अ ट्री एज द पिकनिक प्रोग्रेस विद फुटमैन सर्विंग अ ह्यूज एरे ऑफ ट्रीट एंड टिब बिट्स जैसे जैसे पिकनिक आगे बढ़ती जा रही थी हेक्टर ने देखा कि कुछ सर्वेंट्स उनके लिए बहुत सारा खाना लेकर आ रहे हैं अदर सर्वेंट्स फ्लिटेड अबाउट मेकिंग श्योर एवरीथिंग वॉज परफेक्ट फॉर द रॉयल फैमिली और दूसरे नौकर ये देख रहे थे कि सब कुछ ठीक है या नहीं हेक्टर चकल्ड एज द सर्वेंट वर लाइक हमिंग बर्ड्स डार्टिंग हियर एंड देयर एवरी वेयर हेक्टर जोर जोर से हंसने लगा मतलब आराम से हंसा वो आवाज नहीं की उसने और वो उसको लग रहा था कि जो ये नौकर है ना वो बिल्कुल हमिंग बर्ड्स की तरह है जो इधर उधर हर जगह उड़ते रहते हैं एवरीबडी वॉज हैविंग अ वंडरफुल टाइम अंटिल द क्वीन लुक्ड अप इन टू द ट्री एंड स्क्रीम सब कुछ अच्छा चल रहा था जब तक कि रानी रानी ने पेड़ की तरफ देखकर नहीं चिल्लाया माई बेबी शी क्राइड माई लिटल गर्ल वो चिल्लाई सबने ऊपर देखा वाइल्ड दे प्रिंस क्लाइम ड इंटू अग ओक ट्री एंड वॉज नाउन अ ब्रांच फॉर अबाउ द ग्राउंड सब लोग पिकनिक में बिजी थे तो राजकुमारी एक बड़े से ओक के ट्री पर चढ़ गयी और वो बहुत ऊंची डाली पर चढ़ गई सेव माई डॉटर मेरी बेटी को बचा लो कमांडेड द किंग किंग ने कमांड दी बट जस्ट एज हिज मैन ब्रैंड टूवर्ड्स ट्री द प्रिंसेस लिप्ट जैसे ही वो सब आदमी उस पेड़ की तरफ भागे इतनी देर में प्रिंसेस फिसल गई ग्रैबिंग द ब्रांच विद हर हैंड शी डेंगल्ड हेल्पलेसली अप इन द एयर उसने डाली को पकड़ लिया और वो वहां पर लटक गई शी वुडेंट होल्ड ऑन वेरी लॉन्ग एंड वुड श्योरली फॉल और वो ज्यादा देर तक नहीं पकड़ पाएगी और वो पक्का गिर जाएगी सडनली द द्राउड गैस्ट देयर वे अप इन द ट्री वॉज अ हमिंग बर्ड पुलिंग द प्रिंसेस बाय हर ड्रेस बैक ऑन द ब्रांच और सब जब वो भीड़ इकट्ठा हो गई हो गई और वहाँ पे एक हमिंग बर्ड था जो कि उस प्रिंसेस के कपड़ों को खींचकर उसको ऊपर ला रहा था हेक्टर पूल्ड पूल्ड। हेक्टर पुल्ड पुल्ड एंड ने ऊपर खींचा और खींचा एंड हिज विंग हम्ड एंड हम्ड और उसके विंग आवाज करने लगे हम हम बट द प्रिंसेस वॉज टू हैवी लेकिन प्रिंसेस बहुत भारी थी ही कुड फील हर स्लीपिंग एंड हर ग्रिप ऑन द ब्रांच फेल्ड वो उसको फिसलता हुआ देख रहा था और जो जैसे उसने प्रिंसेस ने पकड़ा हुआ था डाली को वो उसकी ग्रिप छूट गई देन अ वॉइस साउंडेड इन हिज ईयर और फिर उसके कानों में एक आवाज गूंजी ही हु इज नॉट स्ट्रांग इनफ मस्ट बी स्मार्ट इनफ की जो ज्यादा शक्तिशाली नहीं है उसको ज्यादा समझदार होना चाहिए हेक्टर ग्लैंस राउंड बट कुट सी ओलिवर। हेक्टर ने इधर उधर देखा लेकिन वो ओलिवर को नहीं देख पाया ये सब कुछ ओलिवर ने बोला था ही डिड सी स्ट्रोंग वाइन हैंगिंग अगेंस्ट द ट्री ट्रंक उसने देखा कि एक बहुत एक बड़ी मतलब बेल बहुत स्ट्रोंग सी बेल लटक रही थी पेड़ के तने पर इन द ब्लिंक ऑफ एन आई पलक झपकते ही हेक्टर ग्रैप द एंड ऑफ द वाइन उसने जहां पे वो वाइन खत्म हो रही थी उसको पकड़ लिया एंड एज द प्रिंसेस फेल जैसे ही प्रिंसेस गिरी ही फ्लू अराउंड द प्रिंसेस ओवर एंड ओवर अगेन वो प्रिंसेस के चारों तरफ ऐसे घूम गया उस बेल को पकड़कर फाइनली नोटिंग द वाइन अंडर इट सेल्फ और उसने उसकी गांठ बांध दी ओनली अमिंग बर्ड कुड हैव फ्लोन सोफास्ट सिर्फ एक हमिंग बर्ड ही इतना तेज उड़ सकता था एवरीबडी गेस्ट एट द प्रिंसेस प्लम्पिन टूवर्ड्स द ग्राउंड सब उस प्रिंसेस की तरफ देख रहे थे